मैं हूं बिल बट पॉइंट ऑफ व्यू फेसबुक और यूट्यूब चैनल से पाकिस्तानियों को मुबारक हो कि पाकिस्तान एक दफ़ा फिर अमरीकी कलोनी बनने जा रहा है पाकिस्तान इस टाइम बिक चुका है सिर्फ तफसी शो करना बाकी है और पाकिस्तान के खरीदार जल्द ही इस मुल्क में आएँगे इस मुल्क का दौरा करेंगे आई एम एफ़ की शक्ल में आखिर ऐसा क्या हुआ कि आई एम एफ एक दिन में मान गई क्या पाकिस्तानियों को बिजली और पेट्रोल की मद में जलील करना ही मकसद था इस गवर्नमेंट का और ऐसा क्या हुआ कि दस माह में ही ये पाकिस्तान ब्रा फरोख लग गया है इस सारी जिम्मेदारी मैं इस टाइम मेरी नाकिस समझ में यही आती है कि हम एज अ पाकिस्तानी खुद बेगैरत हैं। यह सारा हमारा कसूर है इसके पीछे किसी चौकीदार किसी सियासतदान का कोई हाथ नहीं है यह सारा हमारा कसूर है कि हम आटो की लाइनों में लग जाते हैं जब आटा महंगा होता है हम आ, हमें पेट्रोल कार परसों नहीं था मिल रहा हमने बजाय कि हम निकले एहतजाज करें हम सारे पेट्रोल की लाइनों में लग ला गए रात के बारह पूरे पाकिस्तान में बिजली बंद होती है अट्ठारह घंटे तक बीस बीस घंटे तक पाकिस्तान के मुख्त इजला में लेकिन कोई बाहर नहीं निकलता अब हम खुद जिम्मेदार नहीं तो कौन जिम्मेदार है बिल्कुल उसी तरह जैसे 9 अप्रैल की रात को हमने पूरे पाकिस्तान को जाम किया था बाहर निकल के रोडों पे निकल के अपना हक लेने के लिए उसी तरह हम आज भी निकले होते या कल निकले होते बिजली बंद होने के बाद अपने अपने इजला में चूंकि दारों और ठेकेदारों के घरों में गए होते तो आज ये हालात मुख्तलफ होते आज तकरीबन सारे मुल्क में ना बिजली है ना पेट्रोल है लेकिन सारे चुप हैं अपनी अपनी रजाइयों से बाहर निकल निकल नहीं रहे बाईस करोड़ आवाम से एक बंदा भी ऐजाज के लिए नहीं निकला ये सिर्फ लाहौर में आज यु साहब ने काल दी थी तो वो लाहौर में निकले क्या खान साहब की काल पे हमने निकलना है हम एज ऐज अआर ही इस तरह के बग़ैरत हो चुके हैं कि खान साहब की काल का वेट करते हैं हमें खुद कोई परेशानी नहीं है हमारी गैरत सिर्फ जागती है चंद ही मौजू पर हमारी बहन के मामले में हमारी बेटी के मामले में हम एज अ हजबेंड एज भाई हम हमारी गैरत तब ही जागती है हमारी गैरत तब नहीं जागती जब इन सारों के हक पे कोई डाका मार रहा है और हम चुप करके घर में बैठे अब हल इसका यही है कि यहाँ तो गरीब हैं तो चुप करके ये जलालत सहते रहे तो यहाँ तो किसी के पास चार पैसे हैं तो वो अपने आप को और अपनी फैमिली को लेकर बाहर चला जाए इसके अलावा पाकिस्तान में हल मुझे नज़र नहीं आता इस टाइम मौजूदा सूरत हाल को देखते हुए अब मौसम नकवी पर थोड़ा सा आ जाते हैं कि मौसन नकवी जिसकी हकीकत इस टाइम सब के सामने आया है ये इलेक्शन कमीशन का कैसा टाउट है सारे सिस्टम के मुँह पे तमाचा है

कि महसन नकवी सेक्टर कमांडर ये जो बड़ा मशहूर है नसीर साहब ये इनके राइट हैंड भी हैं इनके बिज़नेस पार्टनर भी हैं और इनको ये यकीन दहानी करवाई गई है क्योंकि ये पंजाब के सेक्टर कमांडर हैं तो पंजाब में इन्हें तैनात किया गया है मोहसन नकवी को इनके जानशीन को इनको ये यकीन दहानी करवाई गई है मोहसन नकवी की जानब से ये जराये का कहना है कि पी टी आई में तमाम अफसरान के ख़िलाफ़ ये पंजाब में सारे अफसरान पीटीआई के खिलाफ लगेंगे इलेक्शन कमीशन में ये जितने भी इलेक्शन कमीशन के, के जिधर जाके वोट आप डालते हैं वहाँ सारे नून ली गए लगेंगे ये यकीन दहानी करवाई गई है उसके अलावा ये बंदा ये बाजवा साहब का भी दोस्त है ये तस्वीरें भी देखी गई हैं जरदारी का ये बेटा है बिजनेस पार्टनर भी है गंजों से ये जाके लंदन में भी मिलता रहा है और ज़रा के मुताबिक ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से भी कुछ दिन पहले जाके मिले हैं पंजाब की तैनातियाँ इन्होंने आते ही की इन्होंने पंजाब का सी सी पी ओ चेंज किया इन्होंने इस्लामाबाद के चेंज किए कुछ बंदे जरदारी जो खेल खेलता आया है जिसने बताया इन सियासतदानों को कि कैसे बिजली बंद कर केवाम का काटा जाए कैसे पैसे बचाए जाए कैसे एक दिन में एक अरब डालर की बचत की जाती है ये बिजली बंद होना ये सब बकवास है ये इन्होंने खुद बंद की है ये मेरी पर्सनल राय है कोई शॉर्टफॉल नहीं था कोई कुछ भी नहीं था सब बकवास सब झूठ, आते ही इन्होंने केयर टेकर संभाली और बिजली बंद कर दी अब ये 2022 की केयरटेकर गवर्नमेंट है मोहसन नकवी इससे पहले 18 में ये नजम सेठी थे उससे पहले 13 में ये मोहसन अक मोहसन अस्करी साहब थे अब ये तीनों चारों बंदे जो हैं ये हमारे एंकर हैं क्या टी वी चैनल्स के आंदर को या इनको क्यों ये ऐसे नवाजते हैं इनसे क्या काम लेते हैं ये मोहसन नकवी के चैनल्स को नोटिस भी था ये इनका काना भी है तो ये क्यों ना काम करें अब इन सब का ना हल क्या है हल ये है कि हमें नौजवानों को अब इलेक्शन जो आ रहे हैं इन्होंने आज ये भी सोचा छोड़ दिया कि अलेक्शन नहीं हो सकते तीन मान ये नई आइटम है इनका कहना यह है कि पाकिस्तान में मरदमशुमारी नए सिरे से, से होगी अब मरदम शुमारी के लिए भी इन्हें चार पाँच महीने चाहिए बकौल इनके कि ये अक्टूबर तक इलेक्शन करवाएंगे ये इन्होंने अब एक्सटेंड करना है इलेक्शन से ये सारे भाग रहे हैं ये भी भागने की कोशिश करेंगे और मजे की बात ये कि इस पर अदालत कुछ नहीं बोलेगी अदालत पूरी ईमानदारी से नींद की गोलियां खा के सो चुकी है और उनके फैसले आप सबके सामने हैं अदालत नहीं बोल रही हालांकि अदालत ये पूछ सकती है फर्स्ट स्टैंड पे अपने ओन पे नोटिस लेके कि ये अदालत शख्स कैसे लग गया सेटअप में मोशन नकली लेकिन अदालत नहीं बोलेगी क्योंकि चीफ जस्टिस साहब पाकिस्तान से खुद तो खुद में इसका हल अब ये है मेरे ख्याल से कि जब भी इलेक्शन हो पहले तो ये हैर है निकल रहे हैं हम एहतजाज करने के लिए उससे देखते हैं क्या बनता है इमरान खान साहब को चाहिए कि अपने इर्द गिर्द जैसे कायदा सब ने कहा था ना मेरी जेब में खोटे सिक्के हैं इस तरह इनके इर्द गिर्द जो खोटे सिक्के हैं ना इन बग़ैरतों को उठा के बाहर फेंकना चाहिए उसके अलावा जो अब हम एहतजाज कर रहे हैं वो भी हम करेंगे इसके अलावा हाल ये है कि जब भी इलेक्शन हो खुद भी निकलना है साथ दस दस बीस, बीस बीस लोगों को ले जा के वोट डलवाना है अपनी मर्जी से जो उनकी मंशा है वो वोट उनको डालें लेकिन वोट डलवाना है वोट की हिफाजत करनी है ऊपर खड़े रहना है ऊपर नहीं बाहर खड़े रहें अपने कैमरे ऑन करके रखें ये कैमरों से अल्लाह से ये नहीं डरते ये लोग ये बग़ैरत लोग अल्लाह से नहीं डरते ये कैमरों से डरते हैं सोशल मीडिया का इन्हें बम्बू इसलिए तो पड़ा हुआ है ये इसीलिए तो लाइटें बंद कर रहे हैं सोशल मीडिया की रेटिंग भी नीचे आ गई है क्योंकि लाइट बंद है लोगों को दिखने नहीं दे रहे ये क्या क्या बग़ैरतियाँ करते हैं लोगों की नज़रों से उजर रहे हैं तो इसकी इलेक्शन की हिफाजत करना हमारी जिम्मेदारी है उसी तरीके से हम बच सकते हैं यहाँ तो हम सारे बाहर निकलें श्रीलंका बना दें तो यहाँ तो इलेक्शन कमीशन से इलेक्शन जल्दी करवाएं अदालतों से फैसले ले कर इलेक्शन जल्दी करवाएँ और अपने हक का अपने वोट को इस्तेमाल करें इसके अलावा मुझे और कोई ऑप्शन नज़र नहीं आता है आज की वीडियो के लिए इतना ही अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें सब्सक्राइब करें मुझे इजाज़त दीजिए अस्सलाम वालेकुम असल दिल में खौफ होगा और खौफ और मैं भी डरता हूँ मैं भी मैं अल्लाह सुबह वाली से कम डरता हूँ पाकिस्तान की फौज से ज़्यादा डरता हूँ अल्लाह अल्लाह सुबह वाली गफूर रहीम है पाकिस्तान की फौज सूरईम नहीं है